बाढ़ आ गया, भागो भागो, सब अपनी अपनी जान बचा के भागो। और तेज भाग छोटा हाथी। बाढ़ आ गया, कहाँ बाढ़ आ गया? मुझे तो पानी कहीं नहीं दिख रहा। भागो भागो, बाढ़ आ गया, बाढ़ आ गया। अरे बाप रे, हाथियों का झुंड तो मेरे बहुत नजदीक आ गया। मैं तो कुचल जाऊंगा। भागो। और तेज भागो हाथियों, नहीं तो बाढ़ में डूब जाओगे तुम सब। मम्मी बचाओ बचाओ। अरे हाथी थोड़ा देख के भागो, नहीं तो मैं कुचल जाऊंगा। हाँ बच गया। अरे देख के नहीं तो मैं कुचल जाऊंगा। अरे क्या कर रही हो? बचाओ। बार बच गया रे दादा। और तेज भागो, हमें पहाड़ के ऊपर जाना है अगर हमें बाढ़ से बचना है तो। चल चिंकी, तू अपनी कार को उधर से चला और मैं अपनी कार को इधर से चलाता हूँ। और देखते हैं कि किसका कार पहले टूटता है लड़कर। तुम देखना चिंटू, मेरा कार तुम्हारे कार को तोड़ फोड़ देगा। चलो गिनती करता हूँ, 1 2 3। मेरी कार जीतेगा, मेरी कार जीतेगा। नहीं, मेरा कार जीतेगा। अरे ये इतना सारा पानी हमारे घर में कहाँ से आ गया? लगता है टंकी फट गया और टंकी का सारा पानी घर में आ गया है। पानी पानी पानी। अरे मम्मी क्यों चिल्लाने लगी? अरे चिंटू और चिंकी, घर में ये इतना सारा पानी कहाँ से आ गया? हमें नहीं पता मम्मी। रुको, घर के बाहर जाकर देखती हूँ। अरे बाप रे, गांव में बाढ़ आ गया। अरे वो बिल्ली चल कर मेरे ऊपर से, यहाँ मैं ठीक से बाढ़ में चल नहीं पा रही हूँ। मैं नहीं उतरूंगा ऊपर से, मैं बहुत छोटा हूँ, मैं डूब जाऊंगा बाढ़ में। अरे हम सबको पहाड़ पर जाना है, ये पूरा गांव बाढ़ में डूबने वाला है। तो मुझे भी पहाड़ पर ले चलो। उतर उतर मेरे ऊपर से। अरे हिलना बंद कर हाथी, नहीं तो मैं गिर जाऊंगा पानी में। चल उतर कमीनी बिल्ली, उतर उतर। गिर गया। बचाओ बचाओ, मुझे बचाओ। हाथी बचाओ मुझे। चल हट, हम पहले अपने आप को बचाएंगे, तुम्हें नहीं। जल्दी से चलो हाथियों, वो रहा पहाड़। अरे बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे। मैं बाढ़ की पानी में डूब रहा हूँ। मम्मी वहाँ देखो, एक बिल्ली पानी में डूब रही है। चलो हम उसे बचाते हैं। नहीं, अब इस नाव पर जगह नहीं है। अरे मम्मी, वो बिल्ली डूब जाएगी। ठीक है, तो चलो उसे भी बचाते हैं। लगता है अब मैं ना बच पाऊंगा। मेरी जिंदगी बस इतनी ही थी। अरे वो बिल्ली, जल्दी हमारे नाव पर आ जाओ। तुम सब मुझे खाओगे तो नहीं? चुप कर, हम बिलार नहीं खाते हैं। चल जल्दी आ जा नाव पर। ठीक है, आता हूँ, लेकिन मुझे खाना मत। बाप रे, बाल बच गया डूबने से। अरे अरे सीधा चल। ओ अच्छा हुआ ये लकड़ी मिल गई मुझे, नहीं तो मैं बाढ़ में डूब ही जाता आज। अब चल लकड़ी उस पेड़ के पास, पेड़ पर मैं चढ़ जाऊंगा और बच जाऊंगा बाढ़ से। अरे बाप रे, ये इतना बड़ा सांप बाढ़ की पानी में कहाँ से आ गया? अरे दादा, ये तो अजगर सांप है, ये तो मुझे पूरा का पूरा निगल जाएगा। भागो। अरे मायरे, अब क्या होगा मेरा? ये अजगर तो मुझे पूरा का पूरा निगल जाएगा। मम्मी वो देखो, एक बंदर को एक बड़ा सांप खाने के लिए उसका पीछा कर रहा है।